Hi guys, welcome again to my channel Crackboard 1920. Now today we are discussing about properties of sets. Main properties are when A and B are any two sets and U represent universal set, then A dash or AC both represents complement of set A and value of complement is U minus A. Suppose humne koi bhi ek Venn diagram draw kiya. Suppose this is universal set, this is set A, this portion is set A and this outer portion but inner of U represent A dash. That means U se jab aap A ko kya kar de, remove kar de, minus kar de, that is A dash. In the same way U dash, universal ka dash, yani universal se aap kya kar rahe hain, universal ko minus kar rahe hain, that means null set, empty set. Empty dash, complement of phi, that means universal. आपने कुछ भी minus नहीं किया U से, तो complete U. किसी भी set का double complement, set itself, A double complement is A. A minus B, A minus B, कौन सा portion होता है? केवल ये portion, ठीक? A से आपने intersection का portion क्या कर दिया है? Minus कर दिया है. This is A minus B. So A minus B can be written as A intersection B dash, okay? A intersection B whole dash and A union B whole dash. अगर यहाँ intersection है, whole complement आप ले रहे हैं, तो complements का क्या लेना है? Union. अगर हम union का complement ले रहे हैं, तो complements का क्या लेंगे? Intersection. These two laws are known as De Morgan's law. A union empty set is A itself. A union universal set is complete universal set. A intersection empty is empty, common कुछ नहीं है. A intersection universal is A itself, okay? Now, these two properties are very important properties. These are known as distributive property. Distributive का meaning क्या है? कि ये जो term है आपके पास, इसको आप distribute कर रहे हैं इन दोनों sets पर, ठीक है? यानी A union आपने B के साथ भी लेना है, A union आपने C के साथ भी लेना है. जो B और C के बीच में साइन है वो यहाँ दोनों ब्रैकेट के बीच में आना है. यानी A यूनियन को आपने डिस्ट्रीब्यूट किया है B और C पर. इन द सेम वे सपोज यहाँ पर इंटरसेक्शन है, यहाँ यूनियन है, तो A इंटरसेक्शन को आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं B और C पर. जो B और C के बीच का साइन है यूनिवर्सल यूनियन, वो यूनियन आपने यहाँ पर सेंटर में रख देना है, राइट? दीज आर नोन एज डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी. A यूनियन A डैश, जैसे ये A का पोर्शन है, A डैश ये आउटर पोर्शन है, तो ये कंप्लीट दे देता है हमें यूनिवर्सल. लेकिन इन दोनों में अगर हम कुछ कॉमन देखना चाहें, देयर इज नो कॉमन एलिमेंट, सो A इंटरसेक्शन A डैश इज ऑलवेज एन एम्प्टी सेट. ये है हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज जिनका यूज करके प्रॉपर्टीज वाले क्वेश्चन हमने सॉल्व किया. क्वेश्चन नंबर 5 इज इफ A इज सबसेट ऑफ B देन C माइनस B इज सबसेट ऑफ C माइनस A. Let x belongs to c minus b. Generally हम क्या करते हैं, कोई भी एक general element ले लेते हैं जो first set को belong करता है, और अगर हम उसको prove कर पाएं कि वो second set को भी belong करता है, तो ये sufficient है prove करने के लिए कि first set is subset of second set, right? This is sign of subset. Let x belongs to c minus b. यहाँ पे हमने assume किया माइनस की डेफिनेशन है कि एलिमेंट फर्स्ट सेट को बिलोंग करे और सेकंड सेट को बिलोंग नहीं करे. दैट मीन्स एक्स बिलोंग्स टू सी बट एक्स डज नॉट बिलोंग्स टू बी. सिंस वी हैव गिवन ए सबसेट ऑफ बी, व्हेन एक्स डज नॉट बिलोंग्स टू बी, कोई एलिमेंट अगर लार्जर सेट में ही बिलोंग नहीं करता है, तो अंडरस्टूड है कि वो स्मॉलर सेट जो उसका सबसेट है उसमें तो बिलोंग करेगा ही नहीं. सिंस A is subset of B, that means X belongs to C as it is, but X does not belongs to A. क्योंकि जब element B में ही नहीं है, तो obvious है वो A में भी नहीं होगा. Now X belongs to C minus A, and that is sufficient to prove that C minus B is subset of C minus A, right? Now next question is question number 6. If PA represent power set of A. It's same as power set of B. Show that A equals to B. Then again let X belongs to A, general element which belongs to set A. If this element belongs to A, then subset of X.
complete set X is subset of A. When this is subset of A, that means this belongs to power set of A. कोई भी A का subset है तो power set में belong करेगा. Power set is a set of all subsets of that set. Okay? Now, since we have given PA equals to PB, therefore PA is replaced by PB. Then this set belongs to PB, implies this set is subset of B and X belongs to B. So we have A subset of B. In the same way, we have proved that B is subset of A. When A is subset of B, B is subset of A, that means A equals to B. सिमिलरली वी प्रूव, इसको प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, केवल फर्स्ट पार्ट प्रूव करना है और सेकेंड आपने डायरेक्ट लिखना है सिमिलरली वी प्रूव. ठीक है, वेन ए इज सब्सेट ऑफ बी, बी इज सब्सेट ऑफ ए, दैट दिस इम्प्लाइज ए इज इक्वल्स टू. क्वेश्चन नंबर 7 इज इट ट्रू फॉर टू सेट्स पी ए यूनियन पी बी इक्वल्स टू पी ए यूनियन बी, जस्टिफाई योर आंसर. वेन इन क्वेश्चन जस्टिफाई योर आंसर, यू विल टेक particular sets. You have to prove this result by taking particular sets. Suppose we take set A have single element 1, set B have single element 2, then A union B is 1 and 2. Now we calculate PA. What is PA? Empty set, null set and single set 1. Now PB 5 and 2. What is union? PA union B. Union ke liye एम्प्टी सेट भी होगा, वन होगा, टू होगा और एक सेट वन टू का भी होगा कंप्लीट. जबकि पी ए यूनियन पी बी अगर हम कैलकुलेट करें तो एम्प्टी सेट वन एंड टू. क्लियरली दीज टू सेट्स आर नॉट इक्वल, देयरफॉर पी ए यूनियन पी बी इज नॉट इक्वल टू पी ए यूनियन बी. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 में टू पार्ट्स है हमारे पास. फर्स्ट पार्ट में प्रूव दैट ए इक्वल्स टू ए इंटरसेक्शन बी यूनियन ए माइनस बी. सेकेंड पार्ट में ए यूनियन बी माइनस ए इक्वल्स टू ए यूनियन बी. जो हमने प्रॉपर्टीज डिस्कस की हैं स्टार्टिंग में उनको हमने यूज़ किया. ए माइनस बी इज रिप्लेस्ड बाय ए इंटरसेक्शन बी डैश. नाउ बाय रिवर्सिंग द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या है हमारे पास? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है ए इंटरसेक्शन B यूनियन B डैश है. सपोज इसको हम क्या लिख सकते हैं, A इंटरसेक्शन B यूनियन A इंटरसेक्शन B डैश. तो अगर दो ब्रैकेट में सेम टर्म है हमारे पास तो उसको हम क्या करते हैं यहाँ पर, आउटसाइड. तो A इंटरसेक्शन A इंटरसेक्शन इसको हमने आउटसाइड किया, B यूनियन B डैश वो हमने यहाँ पे कंबाइंड किया. एंड B यूनियन B डैश जो सेट है उसी का कॉम्प्लीमेंट आप ले रहे हैं, उनका यूनियन कंप्लीट यूनिवर्सल सेट और यूनिवर्सल के साथ किसी भी सेट का इंटरसेक्शन उसी सेट के इक्वल, दैट मीन्स LHS. ओके, नाउ सेकेंड पार्ट इज ए यूनियन बी माइनस ए. अगेन बी माइनस ए इज रिप्लेस्ड बाय बी इंटरसेक्शन ए डैश. नाउ बाय डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ए यूनियन बी इंटरसेक्शन यहाँ पर ए यूनियन ए डैश. ए यूनियन ए डैश इज अगेन रिप्लेस्ड बाय यूनिवर्सल सेट एंड ए यूनियन बी इंटरसेक्शन यूनिवर्सल सेट, दैट मीन्स ए यूनियन बी, दैट इज अवर RHS. तो ये हैं कुछ प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन जिनको आपने बहुत अच्छे से करना है क्योंकि पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट टाइप है. सो इस वीडियो में इतना ही. अच्छी लगे तो लाइक माई वीडियो, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. सो टिल देन, बाय बाय.